खुद ही अपना भाप लगा लिए हो। मसाज भी तो भाप है। हाँ, ऐसे कर लो और अच्छे से कर लो, ऐसे ऐसे। ये अपना नेबुलाइजर मास्क लगा लिए हैं। मशीन रख लिए हैं पीछे और खुद ही नेबुलाइज हो रहे हैं बैठ के, और मस्ती भी कर रहे हैं, है ना। मसाज भी हो रही है। मसाज थोड़ा एक बार छू के देख लो आप। है। छू छू। मज़ा आ रहा। और यहाँ पे रख लो, यहाँ पे करंट लगेगा। नहीं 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 नहीं, उसको चलाना नहीं, वो गिर जाएगा, मशीन गिर जाएगा बाबू। पीछे रखा मशीन, पीछे रखा मशीन गिर जाएगा। ठीक है।